तानिया जी आपके फरमाइश पर प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। रिंगटोन अगर आपको पसंद आएगा तो इस वीडियो को कमेंट में अपना नाम लिखिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए तानिया जी आपके लिए रिंगटोन को स्टार्ट करते हैं। तानिया जी आपका कॉल आया है, प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिसेस तानिया प्लीज़ पिकअप द कॉल। तानिया जी आपके फरमाइश पर प्यारा सा रिंगटोन बज रहा है, प्लीज़ एक बार कॉल उठाएं और बात करें और जानें कौन आपको कॉल कर रहा है। तानिया जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। तानिया जी एक बार कॉल उठाकर बात करें और जानें कौन कॉल कर रहा है।